broadly any removable appliance can be divided as an active appliance or a passive appliance. Active appliance kya hai? Ki active appliance is something which can produce tooth movement and which is supposed to produce tooth movement. Supposed to produce tooth movement. ये है एक्टिव. ये इसके नाम के साथ भी आपको पता चल रहा है कि एक्टिव मीन एनी रिमूवेबल अप्लायंस विच कैन कॉज एंड कैन एंड इट इज सपोज टू प्रोड्यूस टूथ मूवमेंट. पैसिव मीन्स कि दिस इज नॉट सपोज्ड टू प्रोड्यूस नो टूथ मूवमेंट शुड बी कॉज्ड बाय दिस रिमूवेबल अप्लायंस. एंड दीज पैसिव रिमूवेबल अप्लायंस कैन बी आइदर द रिटेनर्स जो विच आर गिवन आफ्टर द एंड ऑफ द ट्रीटमेंट टू रिटेन द करेक्टेड रिजल्ट्स इन देयर प्रॉपर पोजिशन. सो दीज पैसिव अप्लायंसेज आर एक्चुअली दोज अप्लायंसेज. सो वेन वी विल स्टडी द कम्पोनेंट वी विल स्टडी कि वी हैव डिफरेंट कम्पोनेंट्स. सम कम्पोनेंट्स ऑफ द रिमूवेबल अप्लायंस आर सपोज टू प्रोड्यूस अ टूथ मूवमेंट एंड इन दीज पैसिव अप्लायंसेज यू वुड बी लैकिंग द एक्टिव पार्ट active component of the removable appliance. If we broadly categorize the components of the removable appliance, they are basically the four components of the removable appliance. You can memorize them with the word Arab, A-R-A-B, Arab. A for active component. An active component are those which are supposed to produce tooth movement. Tooth movement. These are the active. R for retentive components. And the objective of the retentive components is to retain the appliance within the oral cavity. Unless the appliance is in place, until and unless the appliance is securely in place, only then the active components can produce some tooth movement and only then the active component would be able to execute tooth movement when the appliance is securely placed within the oral cavity. If the appliance is dislodging, for example, just imagine a scenario and situation ke, you are having an appliance which is not properly secured in the oral cavity and it is gradually dropping. If the appliance is dropping, how its different components can produce tooth movement and can apply forces on the teeth. So in order to apply forces on the teeth, for example, we'll study about the Z-spring and the other springs. So they would be applying forces on the teeth when they are nicely secured within the oral cavity and they are not being dislodging. So retentive component is the part which is supposed to keep the appliance in place within the oral cavity. Then comes the anchorage part. Anchorage means you all have the concept of the anchorage. This is our resistance to unwanted tooth movement. So we have designed certain strategy how to provide anchorage in the removable appliances. Normally in the removable appliance, especially in the upper arch, we have a huge pallet with us. So we can take a lot of anchorage from the pallet and as well as from the teeth. So in the removable appliance, we also get the advantage of the palatal tissue. In the fixed appliances, we can with the NENS appliance, but the size of the NENS appliance and as compared to the palatal base which is normally used in the removable appliance is a huge difference. So here the added advantage is this, that anchorage in the removable appliances is no issue because of the huge palate. Then the last component, the palate and as well as the teeth. The teeth can provide the anchorage as well as the palate can provide the anchorage. In some rare conditions, you may attach the headgear and the face book and be used to provide an additional anchorage to the in the removable appliances. This will be in detail. The last component is the base plate. Base plate is basically the acrylic part of the removable appliance. This
is the base plate, and this base plate is connecting all different components. The base plate is basically the acrylic part of the removable appliance. This is mostly in the removable appliance, the self-cure acrylic is used. And if you carefully see this, that this Adam class is embedded into the acrylic plate, this label bow is embedded into the acrylic plate, and any intelligent can easily guess this label bow is supposed to provide tooth movement over here, and this Adam class could be the part of the retentive component. And you see that this base plate is connecting to both these part. How this connecting the retentive component, which is the Adam clasp, is embedded into the acrylic, the label bow is again embedded into the acrylic, and this acrylic is directly in contact with the palate, so this is providing anchorage. We had different component. We have the active component, retentive component, anchorage part, and this base plate part. One by one we are going in depth each of this part. Active component is those part which is supposed to produce movement, which is supposed to produce movement. Okay, so active component can be like bows. We will study different types of the bows. The active component can be in the form of the screws. The active component can be in the form of the springs. Can you name any spring? Can anyone name any spring? G-spring, palatal spring, finger spring, these all are the active component. So please, all those who have done with the quotas, you know, the G-spring, what does G-spring do? The G-spring produce tooth movement. You have the anterior crossbite, one tooth is in crossbite, or maybe sometime two. So this G-spring tip, it more labelly. So G-spring is the part of the active component, and many a times you can use some elastics, intra arch elastic, because intermaxillary upper to lower elastics are pretty difficult in the removable appliances. So somehow you can have the intra arch within the same arch elastic can be used in the removable appliance as the active component of the removable appliance, and somehow the bite planes can be used. Because the posterior bite plane, this indirectly acting on the producing tooth movement by the intrusion of the posterior segment, you may not find this some. Moving on, what are the active component? The bows. We will study different types and designs of the bows as per the need. We will study different kind of the screws. Screws are the part of the removable appliance. These all component, bows, screws, spring, elastic, these can produce the tooth movement, and these are the active part of the removable appliance. So now we start discussing from the bows. This is a classical design of the label bow. Okay, so if you have a very proclined teeth, you would be placing this label bow around the near to the incisal edge, not around, near the incisal edge process. What I mean to say, if the labial bow is near the gingival margins. If the labial bow is near the gingival margins, then what would happen? This would getting more closer to the center of resistance of the teeth. So this, the moment created by the labial bow will be lesser as compared if we have the labial bow near the incisal edge. You have this tooth over here. और इसका जो सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस है समहाउ यहाँ पे ये जिंजाइवल मार्जिन है, ठीक है, दिस इज द सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस, सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस जिसके ऊपर अप्लाई फोर्स करने पे सारी बॉडीली मूवमेंट होती है. अब अगर आपकी लेबियल बो की पोजीशन समहाउ नियर द जिंजाइवल मार्जिन है, तो मोमेंट में क्या था, द सेकेंड इंपॉर्टेंट पार्ट द अदर देन द फोर्स वॉज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस. सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस से इसका डिस्टेंस इतना है, तो मोमेंट जो क्रिएट हुआ वो मोमेंट था फोर्स मल्टीप्लाइड बाय डिस्टेंस. तो इसका डिस्टेंस ये बना, दिस इज द सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस एंड दिस इज द पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन ऑफ द फोर्स. अगर लेबियल बो की पोजीशन समहाउ इस जगह है,
if the position of the labial bow is here instead of here, then the distance from the center of resistance will be much higher if you position it more incisally. So the rotational capacity of the force, जो कि moment था, ये हमने ना chapter 9 में बहुत depth में detail में discuss किया हुआ, इसलिए मैं quickly इसको लेके चला, तो वो क्या हो जाएगा, वो ज़्यादा हो जाएगी. So if you are having a very proclined teeth, जिसमें कि आपने ज़्यादा tipping produce करनी है, ज़्यादा उसको rotate करना है, तो आप incisal edge के करीब label bow की position को रखेंगे. अगर आपकी teeth की inclination somehow fine है, थोड़ी आपने मोमेंट क्रिएट करना है, तो यू विल प्लेस द पोजीशन ऑफ द लेबल बो नियर द जिंजाइवल मार्जिन्स. इज दिस क्लियर? सेंटर आपकी जो लेबल बो की पोजीशन है वो डिटरमिन करेगी कि हाउ मच इज द डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस. इफ इट्स नियर द जिंजाइवल मार्जिन, तो आपका ये जो डी डिस्टेंस है फ्रॉम द सेंटर ऑफ रेजिस्टेंस टू दिस पॉइंट, ये कम हो जाएगा. ठीक है, अच्छा सा ट्रेस नहीं कर सका. मूविंग ऑन, हम पढ़ रहे हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ द लेबल बो. वी हैव डिफरेंट कॉमन टाइप्स ऑफ द लेबल बो आर द शॉर्ट लेबल बो. शॉर्ट लेबल बो इज सपोज्ड टू बी पासिंग ऑन द डिस्टल एस्पेक्ट ऑफ द केनाइन. यू हैव द सेंट्रल लैटरल केनाइंस, फर्स्ट प्रीमोलर, 1, 2, 3, 4, 5 एंड मूविंग ऑन. अब यहां पर जो शॉर्ट लेबल बो है उसका सुन ले, डिजाइन इसका यह है कि दिस आफ्टर दिस लूप, जो यू लूप लेबल बो का है, ये वायर 3 के डिस्टल एस्पेक्ट से पास कर रही है. मेक अ नोट ऑफ दिस पॉइंट, दिस वायर इज पासिंग ऑन द डिस्टल एस्पेक्ट ऑफ द 3 एंड वी हैव द अदर डिजाइन ऑफ द लेबल बो. यू सी ओवर हियर द लॉन्ग लेबल बो. दिस लेबल बो इज पासिंग ऑन द डिस्टल एस्पेक्ट ऑफ द 4, जिसकी पोस्टीरियर यू लूप का जो पोस्टीरियर पार्ट है. लॉन्ग और शॉर्ट में फर्क बेसिकली क्या हुआ, शॉर्ट लेबल बो इज फ्रॉम केनाइन टू केनाइन, क्योंकि जो यू लूप के डिस्टल वायर है वो पास कर रही है केनाइन के डिस्टली, और जो लॉन्ग लेबल बो है उसकी जो यू लूप के बाद जो एक्सटेंशन है वो पास कर रही है फ्रॉम द डिस्टल एस्पेक्ट ऑफ द 4. यू कैन सी ओवर हियर, ये आपका सेंट्रल लैटरल केनाइन 4, फर्स्ट प्रीमोलर, और ये यहाँ से 4 के डिस्टली पास कर रही है. ठीक है, दिस इज नॉर्मली गिवन आफ्टर द फर्स्ट प्रीमोलर एक्सट्रैक्शन, बिकॉज फर्स्ट प्रीमोलर अगर हमने एक्सट्रैक्ट किया है तो क्या हुआ कि 5, तो फर्स्ट प्रीमोलर अगर हमने एक्सट्रैक्ट किया तो आपके पास सिर्फ रह गया 1 प्रीमोलर, ओनली 1 प्रीमोलर. तो अगर ये प्रीमोलर के डिस्टली पास कर रही है तो दिस विल prevent the opening of this particular space. अब पहले जो 4 था, अब 5 बन गया, 5 जो है वो 4 बन गया ना, क्योंकि अगर आप फर्स्ट प्रीमोलर एक्सट्रैक्ट करके केस किया है तो वी आर लेफ्ट विद 1 प्रीमोलर. तो ये प्रीमोलर था और ये आपका पास मोलर आ गया यहाँ पे. ठीक है, तो अगर जो वाहिद अकलौता प्रीमोलर बाकी रह गया उसके डिस्टल एक्सपेक्ट से ये वायर पास कर रही है, तो जब ये इन कॉन्टैक्ट होगी, दिस लेबल बो विल कीप दिस स्पेस closed. अभी तक मैंने क्या बात की है, वी हैव टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ द लेबल बो. वन इज अ शॉर्ट लेबल बो, दिस इज फ्रॉम द केनाइन टू केनाइन, एंड अदर वन इज द लॉन्ग लेबल बो एक्सटेंडिंग फ्रॉम फर्स्ट प्रीमोलर टू द अदर फर्स्ट प्रीमोलर. नॉर्मली दिस इज लॉन्ग लेबल बो इज गिवन इन द सिचुएशन ऑफ द प्रीमोलर एक्सट्रैक्शन केसेस. सो दिस कीप द एक्सट्रैक्शन स्पेस क्लोज्ड डिस्टल टू द केनाइन. वट आई सेड, डिस्टल टू द केनाइन. अगर आपने गलती से शॉर्ट लेबल बो दे दी जिसमें आपने प्रीमोलर एक्सट्रैक्ट किया था, ठीक है, तो आपके केनाइन के डिस्टल वो वायर पास कर रही है, तो दिस वायर ऑफ द लेबल बो वेन इट्स गोइंग इंटरप्रॉक्सिमली, दिस विल ट्राई टू ओपन अप द स्पेस. ये बात समझ आई? देखो, अगर आपने जो शॉर्ट लेबल बो की जो वायर थी वो केनाइन के डिस्टली पास कर रही थी, ठीक है ना, तो क्या किया कि अगर जहां से वायर पास करती है, जहां से वायर पास करती है इंटरप्रॉक्सिमली जिस कॉन्टैक्ट पॉइंट से, वहां पे डर इस बात का होता है कि कहीं ये स्पेस दोबारा ओपन ना कर दे. कहने का मतलब ये है कि अगर आपने फर्स्ट प्रीमोलर एक्सट्रैक्शन का केस किया है तो जिस जगह से एक्सट्रैक्शन की है, आई रिपीट, जिस जगह से एक्सट्रैक्शन की है
वहाँ से इंट्राप्रॉक्सिमली वहाँ के कॉन्टैक्ट पॉइंट से लेबल बो की वायर पास ना करें. इज दिस पॉइंट क्लियर जवेरिया? ये बात ठीक है, ये बात समझ आई? मेरा कहने का मतलब है कि अगर आपने ये आपके पास वाहिद प्रीमोलर रह गया, ठीक है, फोर आपने एक्सट्रैक्ट कर दिया, देन यू विल गिव द लॉन्ग लेबल बो जो इस प्रीमोलर के डिस्टल से वायर पास कर रही होगी, ठीक है, क्योंकि एक्सट्रैक्शन हमने की थी इस पॉइंट से, एक्सट्रैक्शन हमने की थी इस जगह पे जो पहले दांत होता था, ठीक है, क्योंकि हमने एक्सट्रैक्शन इस पॉइंट से की है तो यहां से हम वायर पास नहीं कर रहे, यहां से हम वायर पास नहीं कर रहे, हम उस एक्सट्रैक्शन टुथ से डिस्टली वायर पास कर रहे हैं ताकि इसके ऊपर एक लाइट सा कंप्रेशन रहे और ये स्पेस दोबारा ओपन ना होने पाए. दैट इज माई पॉइंट. वी हैव टू डिफरेंट टाइप ऑफ द लेबल बो, वन शॉर्ट फ्रॉम केनाइन टू केनाइन, द अदर इज लॉन्ग एक्सटेंडिंग फ्रॉम फर्स्ट प्रीमोलर टू द अदर प्रीमोलर. इट लेबियल बो में देखो बेटा, इफ वी एवर वॉन्ट टू इंक्रीज द फ्लेक्सीबिलिटी ऑफ द लेबल बो, देन दिस लेबल बो कैन बी स्प्लिटेड, बट नॉर्मली दिस इज नॉट अ वेरी कॉमन डिजाइन. द रीजन बींग के वो लेबल एक्सपेक्ट पे उसके चुभने के चांसेस होते हैं. हाउ एवर फॉर द थ्रेटिकल कंसर्न्स यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दिस दैट दिस इज द स्प्लिट लेबल बो डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स एंड बिकॉज ऑफ इट्स स्प्लिटेड नेचर दिस इज कॉल्ड द स्प्लिट लेबल बो. द रिवर्स लेबल बो, रिवर्स लेबल बो में आप स्क्रीन पर देखें तो आपने जो क्लासिकल डिज़ाइन पढ़ा था वो ये पढ़ा था लेबल बो, जो नॉर्मल क्लासिकल डिज़ाइन है लेबल बो का वो ये है. इसके बाद this is the simple part, this is the U loop, okay, this is the classical design of the label bow. Reverse label bow में हमने क्या किया कि इसके design में ये है कि instead of this what they did, ये इधर गए, यहां से गए, इधर आए और फिर ये design आगे चाह रहे. look at here, पहले था सिंपल यहां से यू लूप, रिवर्स लेबल बो में क्या हुआ कि ये वायर डिस्टली गई, डिस्टली अपटर्न हुई. मैं इसको दोबारा ड्रॉ करता हूं, आप मेरी व्हाइट बोर्ड पर देखिएगा, मेरी वीडियो पर टैप कर व्हाइट बोर्ड पर देखते रहे. यहां ये एंटीरियरली अपटर्न करी यू लूप बनाने के लिए, ये है क्लासिकल डिजाइन. इन द रिवर्स लेबल बो वायर दिख गई, डिस्टली अपवर्ड टर्न की, लूप उसने लिया और इस जगह से जाके आगे जाना शुरू कर दें. ये बात क्लियर हुई? रिवर्स, दिस इज कॉल्ड द रिवर्स लेबल बो. हमें ये रिवर्स लेबल बो की क्या इंडिकेशन आई और हमें ये क्यों बनानी पड़ी? कमिंग टू दिस पॉइंट, वी हैव द जर्नल रूल. जर्नल रूल कि एनी फोर्स गिवन बाय द एक्टिव कंप्लायंस इन एनी काइंड ऑफ द लेबल बो इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिफ्लेक्शन. डिफ्लेक्शन मेक सेंस, जितना ज़्यादा डिफ्लेक्ट होगा उतना ज़्यादा फोर्स प्रोड्यूस करेगा. रेडियस, रेडियस आर फोर डिवाइडेड बाय एल थ्री. एल इज द लेंथ, आर इज द रेडियस ऑफ द वायर. द जर्नल, दिस इज द रूल ऑफ थंब एंड अ क्लासिकल फॉर्मूला. द फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिफ्लेक्शन, द फोर्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द रेडियस ऑफ द वायर. द कॉमन सेंस, इफ यू हैव अ थिनर वायर दिस वुड बी अप्लाइंग अ लेसर फोर्स, इफ यू हैव अ थिकर वायर then this thicker wire, yeah, all those who have the quota rotation from the rotations, they quite have the idea, they have used the 0.5 wire, they have used the 0.7 wire. So the 0.5 wire is not producing so much force because of its diameter. The 0.7 wire is producing on a similar deflection, producing more forces, is in a similar way 0.9 wire on a similar amount of the deflection for the same material, this is producing more forces. So as the diameter of the wire is increasing, the force is dramatically increasing, and please note down the coefficient 4. Jaise jaise radius badha, 4 guna force badhegi uske hisab se. The other thing is the L. L is the length of the wire, and this you see from this formula, I'm sure, I believe aapko nazar aa raha hoga कि द फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ द वायर. द फोर्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द लेंथ ऑफ द वायर मीन्स दैट ग्रेटर द लेंथ ऑफ द वायर इन अ बो, ग्रेटर द लेंथ ऑफ द वायर इन अ बो, द मोर फ्लेक्सिबल इट वुड बी, एंड ऑन अ सिमिलर डिफ्लेक्शन दिस विल बी अप्लाइंग रिलेटिवली लेसर फोर्सेस.
एज कम्पेयर टू द ओरिजिनल डिज़ाइन. आपने सिंपल कॉन्सेप्ट में कहना चाह रहा हूँ, यू जस्ट इंक्रीज द लेंथ ऑफ द वायर. लेंथ ज़्यादा होने की वजह से जो है उस वायर के अंदर सेम मटेरियल, सेम डायमीटर, सेम एवरीथिंग में वेरिएबल्स में वो लेसर फोर्स प्रोड्यूस करेगी और स्लाइटली उसकी फ्लेक्सिबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी. मैं आपसे एक सिंपल सवाल पूछता हूँ, लॉन्ग लेबल बहुत ज़रा ज़्यादा फ्लेक्सिबल होगी या शॉर्ट लेबल बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होगी? लॉन्ग ज़्यादा फ्लेक्सिबल होगी बिकॉज ऑफ द लेंथ ऑफ द वायर. यहाँ पे इन्होंने ट्रिक किया कि वायर के लेंथ बढ़ाना चाहते थे ना, तो वायर को लेंथ बढ़ाने के बड़े स्मार्ट मूव्स होती हैं. आपने हेलिक्स ले लिया उसके बीच में, आपने जो है वो रिवर्स लेबल बो करके, रिवर्स के मैं डिज़ाइन दोबारा से ड्रॉ करता हूँ ताकि आपको समझ आए. और पहले क्या था, यहाँ एंटीरियरली अपटर्न हो गया था, ये पोस्टीरियरली गए. यहाँ से वायर ऊपर बेंड की, इसने लूप लिया और ये इस जगह वापस आ गए. ठीक है, पीछे से घूम के ये इस तरीके से, देन इट मूव लाइक दिस, देन इट मूव एट दिस, और फिर ये दोबारा से, मैंने इसको सेपरेटेड ट्रेस किया, फिर इधर से ये घूम के ये ऐसे गई वायर, और फिर आप इसको अडेप्ट करेंगे इस जगह से. सो बाय इंक्रीजिंग द लेंथ ऑफ द वायर, उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो इंक्रीज हो गई. अब मैं एक वर्ड यूज करने लगा हूँ एंड आई बिलीव आपको आना चाहिए. मैं एक वर्ड यूज करूंगा, रेंज लेबल बो की इंक्रीज हो गई. व्हाट इज द रेंज? बोले शाबाश, द डिस्टेंस. अब लेबल बो मसला क्या था, 0.7 की वायर थी और लेबल बो जो देती है वो आपकी ग्रेजुअली फोर्स, देखो 0.7 की वायर है. एक रूल ऑफ थंब आपने याद रखना है कि जो ये डॉक्टर नीला ने आपको पढ़ाया भी होगा आई एम श्योर, कि 0.7 की वायर एक्टिवेट होती है 1 mm, क्योंकि वो 1 mm से ज़्यादा एक्टिवेट कर देंगे, दिस विल स्टार्ट प्रोड्यूसिंग हैवी फोर्सेस जो डिजास्टर्स हैं आपके लिए. लाइट कॉन्टीन्यूस फोर्स देनी है तो जो 0.7 की वायर है वो हमेशा एक्टिवेट होगी 1 mm, और जो 0.5 की वायर है वो एक्टिवेट होती है, आपने कोटा में पढ़ा होगा, 3 mm. ठीक है, 0.7 की, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, UQB और वाइबा में भी अक्सर पूछते हैं, 0.7 की वायर एक्टिवेट होती है 1 mm, 0.5 की वायर एक्टिवेट होती है 3 mm. ठीक है, क्योंकि उसकी जो है वो, क्यों 0.7 की हम 1 mm करते हैं, इसकी क्यों नहीं 2, 3, 4 mm कर देते, क्योंकि 0.7 की वायर के अंदर स्टिफनेस ज़्यादा, स्टेनलेस स्टील है, आपने उसको टाइट किया 2 mm 3 mm टाइट कर दिया, दिस विल अप्लाइंग वेरी हैवी फोर्सेस, और उसने करने भी सिर्फ टिपिंग है, तो टिपिंग में तो बहुत लिमिटेड एरिया जो है वो पेरिडोंटल लिगामेंट का इंगेज हो रहा होता है. तो व्हाट वी आर डिस्कसिंग, दिस इज द रिवर्स लेबल बो एंड डिजाइन इज, वी हैव द हाई लेबल बो विद एप्रॉन स्प्रिंग्स. का डिज़ाइन क्या है कि इफ वी हैव अ वेरी फ्लेयर्ड इंसाइजेस, इंसाइजेस आर लाइक दिस, बहुत सीवियर इंक्लिनेशन है, तो एक एक इनके साथ एक मसला ये आता है कि यू हैव टू अप्लाई फोर्सेस अलोंग द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ. ये ना मैं बाद में दोबारा जरा एक्सप्लेन करता हूँ, अभी हम सिर्फ डिज़ाइन पे हैं तो डिज़ाइन कवर कर लें, फिर मैं ये लॉन्ग एक्सिस वाली बात आपको समझाता हूँ. ये जरा कंसेप्चुअल सी बात थी. हाई एप्रॉन स्प्रिंग्स क्या करेगा कि यहाँ पर अगर आपकी लेबल बो की पोजीशन होगी तो लेबल बो कैसे टाइट होगी, ये डिस्टली डायरेक्टेड, आपने इसका लूप तो इस जगह पे है ना, लूप उसको टाइट करेगा तो ये फोर्सेस इस डायरेक्शन में दे देगी. अब वो टीथ बहुत प्रोक्लाइंड है तो होगा क्या कि वो एक तो ये लेबल बो स्लिप होकर गम के बाजर की तरफ जाना शुरू कर देगी. फिर एक रूल ऑफ थंब ये है कि जो भी स्प्रिंग ने काम करना है, लेबल बो काम करेगी, दिस शुड अप्लाई फोर्सेस परपेंडिकुलर टू द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द फोर्स. ये मैं दोबारा सेंटेंस लिख रहा हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. द फोर्स शुड बी परपेंडिकुलर टू द लॉन्ग एक्सिस, ये कंसेप्चुअल बात है, समझ गए. ये सेंटेंस आप भी कॉपी पे नोट कर लीजिए. फोर्स शुड बी एट द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ मीन्स कि फॉर एग्जाम्पल आपके पास ये केनाइन है, नॉर्मली मसला केनाइन के ऊपर आता है, आपने फोर्स लगानी, दिस इज द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ, एट द फोर्स शुड बी परपेंडिकुलर टू द लॉन्ग एक्सिस ऑफ टूथ, दिस इज द केनाइन एंड दिस इज द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द केनाइन.
बट आई एम ट्राइंग टू से कि जो आपने फोर्स लगानी है वो इस जगह पे होगी. ये फोर्स का जो वेक्टर है दिस इज परपेंडिकुलर. परपेंडिकुलर मींस 90 डिग्री एंगल है फ्रॉम द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ जिसको आपने मूव कराना है. यू हैव द टूथ, यू हैव द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ. ठीक है, जो फोर्स लगनी है लिबिल बो की या किसी भी स्प्रिंग की या बकल कैनाइन रिट्रैक्टर की व्हाट्सो एवर, द फोर्स शुड बी लाइक दिस कि वो इसके बिल्कुल परपेंडिकुलर हो. जस्ट इमेजिन अ सिचुएशन, मैं ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ. जस्ट इमेजिन अ सिचुएशन, ये आपका केनाइन है, केनाइन का आपका एक एंटीरियर स्लोप है, मेजर स्लोप, और ये आपका डिस्टल स्लोप आ गया. ठीक है, ये आपका केनाइन का डिस्टल स्लोप आ गया, ये आपका लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ है. मैंने आपसे कहा है कि फोर्स शुड बी परपेंडिकुलर टू द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ, ऐसे होने चाहिए थी. अगर आपने गलती से इस तरीके से अप्लायंस डिजाइन की है कि ये मेसियल स्लोप के ऊपर फोर्स ऐसे लग रही है, इस जगह पे ये आप देख सकते हैं, इस जगह के ऊपर जो है वो आपका अलेबल वो है, तो ये क्या कर रही है कि इसके लॉन्ग एक्सिस के तो बिल्कुल भी नहीं रही, ये तो ऐसे फोर्स आ गई और आप उसको डिस्टली टाइट कर रहे हैं लेबल बो को, तो ये क्या करेगी कि दिस विल स्टार्ट प्रोड्यूसिंग अ वेक्टर ऑफ द फोर्स दैट इज इन द वर्टिकल डायरेक्शन. यानी कि वो इस टूथ को इंट्रूड भी कर सकती है. कैसे इंट्रूड कर देगी, क्योंकि फोर्स एक इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर लग रही है, इस फोर्स का एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा. जिस तरह एफएससी में आप डिवाइड करते थे, कोई भी फोर्स है उसके दो कंपोनेंट हो जाते हैं, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया. सो यू विल गेट a vertical component of the force if you are not applying force along perpendicular to the long axis of the truck. मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जब भी आप एक अप्लायंस बनाएं, आपने अप्लायंस ऐसे फैब्रिकेट करनी स्पेशली इन द केनाइन एरिया में कि जो लॉन्ग एक्सिस ऑफ द केनाइन है, आप मेक श्योर करें कि जो लेबल बो या जो बो है स्पेशली केनाइन रिट्रैक्टर्स जो भी हैं वो उसके लॉन्ग एक्सिस के बिल्कुल एक 90 डिग्री का एंगल बना रहे हो, और मीजियल स्लोप्स पे तो बिल्कुल भी ना होना, ये तो बिल्कुल डिजास्टर्स है. व्हाट आई मीन टू से कि वो एंटी मीजियल स्लोप के ऊपर जो है वो नहीं होना चाहिए लेबल बो का कंपोनेंट, अदरवाइज वो स्टोथ को इंट्रूड कर सकता है. अब मसला क्या है कि इफ आपके पास एक पेशेंट आया जिसके जो अपर इंसाइजेस हैं बहुत ज़्यादा फ्लेयर्ड हैं, फ्लेयर्ड इंसाइजेस पे लेबल बो आपने दे दी, लेबल बो को टाइट किया वो डिस्टली डायरेक्टेड फोर्स की, तो वो फोर्सेस इसके लॉन्ग एक्सिस के साथ 90 डिग्री का एंगल नहीं बना रही. लेबल बो तो इस जगह पे है ना, आपने इसको टाइट किया, ये इस डायरेक्शन में फोर्स जा रही है. इसके इन्होंने एक और डिज़ाइन मुतारफ करवाया जो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे. इसमें अगर आप अपनी स्क्रीन पे ये देखें कि ये जो स्प्रिंग आ रहा है ये ऊपर से आ रहा है और जो है वो इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई हो रही है डायरेक्टली इधर नीचे. ये बात थोड़ा सा आप स्प्रिंग को गौर से देखें आपको समझ आ जाएगी. सिंपल लेबल बो होता ना तो वो पोस्टीरियर डायरेक्टेड फोर्स होती, इसके साथ जो फोर्स आ रही है उसका फोर्स का वेक्टर आप चेंज कर सकते हैं. हाई लेबल बो विद एप्रॉन स्प्रिंग्स में क्या किया कि आपके पास क्लासिकल डिजाइन ये है कि 0.9 की वायर है जो कि थोड़ा सा इंसाइजर के ऊपर जा रही है. कितना ऊपर जा रही है डिपेंड करता है वेस्टिब्यूल की हाइट कितनी है, और यहाँ पर आपने बड़ी फ्लेक्सिबल सी वायर ली. फ्लेक्सिबल फायर लेने का फ़ायदा आपको एक और भी हो गया कि जो रेंज ऑफ द मूवमेंट थी वो अच्छी खासी आपने इंक्रीज कर ली, ज़्यादा उसकी रेंज के साथ आ गया. ठीक है, सो दिस इज एप्रॉन स्प्रिंग विच इज़ अप्लाइंग फोर्सेज ऑन द सेंट्रल इंसाइजर एंड दिस फोर्स इज डायरेक्टली मूविंग द टूथ डाउन. ये इस डायरेक्शन से फोर्स आ रही है विद एप्रॉन स्प्रिंग के साथ. इज दिस पॉइंट क्लियर टू एवरीवन और आई नीड टू एक्सप्लेन इट अगेन. इस पॉइंट में मैंने आपको दो बातें की हैं, एक तो हम पढ़ रहे हैं कि व्हाट आर डिफरेंट डिजाइंस ऑफ द लेबल बो, दूसरी मैंने पॉइंट ये एस्टेब्लिश किया था कि फॉर एनी गिवन टूथ द फोर्स शुड बी परपेंडिकुलर टू द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ. ये एक टूथ का लॉन्ग एक्सिस है, ठीक है, इस लॉन्ग एक्सिस के परपेंडिकुलर फोर्स आने चाहिए.
ठीक है, ये किस टूथ का लॉन्ग एक्सिस है, इस टूथ की जो फोर्स आ रही है वो बिल्कुल परपेंडिकुलर आनी चाहिए। अगर आपके पास बहुत फ्लेयर्ड इंसाइजेज हैं, ये जो एप्रॉन स्प्रिंग के साथ आया ये डायरेक्टली उस क्राइटेरिया को पूरा कर रहा है। इन केस ऑफ वेरी प्रोक्लाइंड इंसाइजेज और वो फोर्स इज नाउ, इन केस ऑफ द हाई लेवल बो विद एप्रॉन स्प्रिंग्स द फोर्स इज लॉन्ग एक्सिस टू द टूथ, परपेंडिकुलर टू द लॉन्ग एक्सिस ऑफ द टूथ। देन यू हैव द मिल्स डिटेक्टर। मिल्स डिटेक्टर के डिजाइन में आप देखें, इस डिजाइन में कोई इंटेलिजेंट थोड़ा सा एक्सप्लेन करेगा क्या उन्होंने स्मार्ट मूव किया। आप इसके डिजाइन को देखें स्क्रीन के ऊपर, आपके सामने शो हो रहा है, दिस इज दिस डिजाइन। दो बातें आपने याद रखनी इस से रिलेटेड, एक ये कि दिस डिजाइन यू हैव टू मेमोराइज, दिस इज अ मिल्स डिटेक्टर एंड व्हाट इज हैपनिंग इन द मिल्स डिटेक्टर, दे हैव इंक्रीज्ड द लेंथ ऑफ द वायर। ये नोटिस करें आप, दिस हैज increased the length of the wire, so by increasing the length of the wire they have produced a more range, zyada distance tak ye elastically move karega aur zyada distance tak move karwa sakta hai. Then we have the Roberts retractor, this is another design, isme 0.7 ki wire jo hai posteriorly usko support kar rahi hai aur 0.5 ki wire ke sath ye force laga raha hai. Iska fayda kya hua ki range jo hai वो इंक्रीज कर गई। ठीक है, ये आपको याद करने वाली चीजें हैं, इसके लिए आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हमने बात की शॉर्ट लेबल बो एक्सटेंडेड फ्रॉम केनाइन टू केनाइन, लॉन्ग लेबल बो फर्स्ट पे बोलो तो फर्स्ट पे बोलो, स्प्लिट लेबल बो डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, रिवर्स लेबल बो इंक्रीज द लेंथ ऑफ द वायर एंड हैविंग ऑन द न्यू लूप दे हैव द रिवर्स लूप, हाई लेबल बो विद एप्रॉन स्प्रिंग, सी दिस हैज कंट्रोल्ड द वेक्टर ऑफ द फोर्स व्हिच इज अप्लाइंग ऑन द अपर इंसाइजेस, दे हैव द मिल्स रिट्रैक्टर, मिल्स रिट्रैक्टर यू सी द डिजाइन ओवर हियर and you have the Roberts retractor. Take the screenshot. Or Roberts retractor ka design kya hai? Ki you have a supported spring. Thoda sa main explain kar dun. Aage bhi maine karna hai. Supported spring is somehow ke ye spring 0.5 ki wire se bana hua hai. Theek hai? Iske around jo hai na, wo ek sleeve hai. Is sleeve ke andar se pass kar raha hai. Otherwise, masla kya hai? Ke if you have a very flexible wire, you always would have the issue of distortion of the wire, कि वो पूरी की पूरी wire distort कर जाएगी। आपने एक design loop बनाया है, force vector को control किया है, उसकी positions को adjust किया है, आपने बड़ी nicely adjust की position कि ये ऐसे होना चाहिए along the long axis of tooth हो, किसी tooth के inclined plane के ऊपर bows या active component नहीं आने चाहिए। तो क्या हुआ कि आपने जो है वो appliance दी और उसने खाना खाया, हार्ड चीज़ खाई, अव्वल तो ये बात बिल्कुल क्लियर है कि दो पॉइंट्स पे आपने रिमूव ब्लाइंस नहीं यूज़ करनी, एक वाइल ईटिंग एंड वाइल क्लीनिंग। ओरल हाइजीन के टाइम पे रिमूव ब्लाइंस आउट शुड बी आउट ऑफ द माउथ, वाइल ईटिंग समथिंग शुड बी आउट ऑफ द वर्ल्ड। बट उसने कुछ खा लिया कुछ इनएडवेंटली, या उतारते हुए उसके ऊपर आपकी उंगली लग गई, हालांकि आइडियली वो एडम के ऊपर होनी चाहिए उंगलियाँ, या आपने सिखा के भेज दिया पेशेंट को। तो बट आई मीन टू से कि कुछ भी अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसिस में उस स्प्रिंग के डिस्टॉर्ट होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। ठीक है, तो उन्होंने उसका हल क्या निकाला कि जो हमने एरिया फ्लेक्सिबल यूज़ करना था वो तो करना था, बाकी एरिया को ज़रा हैवियर थिकर वायर के अंदर स्लीव में ले लिया, ताकि ये वायर जो है ये तो डिस्टॉर्ट बिल्कुल भी ना होने पाए, बिकॉज दिस पोस्टीरियर एक्सटेंशन ऑफ द वायर इज प्रोटेक्टेड ऑल अराउंड बाय दिस स्लीव। नाउ कमिंग टू द स्प्रिंग्स, अभी तक हमने बोस कवर कर ली, नाउ कमिंग टू द स्प्रिंग्स। हमने पढ़ा था क्लासिफिकेशन एक हेलिक्स के साथ है, हेलिक्स विद हेलिक्स एंड विदाउट हेलिक्स। ये आप देखें विद हेलिक्स में, हेलिक्स का मतलब क्या है कि आपके पास एक स्प्रिंग है एंड टू इंक्रीज द लेंथ ऑफ द वायर यू हैव इनकॉर्पोरेटेड अ सर्कल एंड दिस सर्कल ऑफ द वायर ऑल अराउंड इट इज कॉल्ड द हेलिक्स। इसकी प्रेजेंस की वजह से फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द वायर इंक्रीज कर गई, उसकी रेंज इंक्रीज कर गई। ठीक है, सो वी हैव डिफरेंट काइंड ऑफ द स्प्रिंग्स, वन इज विद हेलिक्स स्प्रिंग एंड द अदर इज विदाउट हेलिक्स स्प्रिंग, जैसे कि कॉफिन स्प्रिंग है। दिस द स्प्रिंग विद हेलिक्स विदाउट हेलिक्स, वी हैव सपोर्टेड एंड अनसपोर्टेड स्प्रिंग्स। चार हमने बात की, विद हेलिक्स स्प्रिंग विदाउट हेलिक्स स्प्रिंग। ठीक है, देन वी कम टू द सपोर्टेड स्प्रिंग्स एंड अनसपोर्टेड स्प्रिंग्स। सपोर्टेड का मतलब क्या है कि दिस इज इनसर्कल्ड, यू सी दिस पार्ट, दिस हैज कवर्ड दिस डिस्टल पार्ट टू प्रिवेंट डिस्टॉर्शन एंड द इनर वायर जो इसके अंदर से पास कर रही होगी, दिस मस्ट बी मोर फ्लेक्सिबल और
जो दूसरी है विदाउट सपोर्ट, विदाउट सपोर्ट एक सेम वायर है, ये हम बकल रिक्लाइन रिट्रैक्टर में बताते हैं, दिस इज सेल्फ सपोर्टेड स्प्रिंग्स एंड सपोर्टेड स्प्रिंग। सपोर्टेड स्प्रिंग क्या है कि जिसके अंदर से जो है वो सपोर्ट जा रही थी जिसको प्रोटेक्ट किया हुआ है। अनसपोर्टेड स्प्रिंग्स जैसे कि आप ये ए पिक्चर में देख सकते हैं, ठीक है। आइडियल प्रॉपर्टीज क्या होनी चाहिए, सो कॉमन सेंस के इट शुड बी इजी टू फैब्रिकेट, शुड बी एडजस्टेबल, स्प्रिंग एडजस्टेबल होना चाहिए कि ताकि ऑपरेटर उसको एडजस्ट कर सके, शुड बी इजी टू क्लीन। बहुत ज़्यादा हेलिक्स वगैरह के इशू क्या आते हैं कि वो एक प्लाक रिटेंटिव साइड बनती है, अगर कुछ अव्वल तो उसके साथ कुछ खाना नहीं चाहिए, लेकिन इट शुड बी इजी टू क्लीन कि जब आप उसको ब्रश करें या साफ करें तो इतना कम्बरसम इतना कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन होगा तो उसको ज़रा ब्रश को यूज़ करना ज़रा मुश्किल हो जाएगा और उसका फिटिंग ज़रा ईजी हो। एंड इट शुड बी हैविंग अ लॉन्ग रेंज ऑफ एक्टिवेशन, ताकि लॉन्ग रेंज ऑफ एक्टिवेशन एक लाइट कंटिन्यूस फोर्स जो है वो उसके साथ आप दे सकें। क्विकली ये हमने थोड़ा सा स्पीड से लेकर चलते हैं कि आपने कोटा में पढ़ा ही होगा, वी नो वी हैव द जी स्प्रिंग। ये अंडर ग्रेड में आपको यू शुड बी वेरी मच क्लियर अबाउट द डायमीटर्स ऑफ द डायमीटर डिजाइन एंड इंडिकेशन फॉर एनी स्प्रिंग्स। वायर का डायमीटर लेबल बो किससे बनती है, 0.7 के वायर से। जी स्प्रिंग किससे बनता है, 0.5 के वायर से। डायामीटर ऑफ द वायर आपको याद मस्ट होना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल मैंडेटरी चीज़ें। डिज़ाइन आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए और एक्टिवेशन कैसे होती है वो क्लियर होना चाहिए। वी हैव द जी स्प्रिंग, वी हैव द टी स्प्रिंग। जी स्प्रिंग के बारे में आपको पता, जैसे कि जी के डिज़ाइन से पता चल रहा है, एक इसमें हेलिक्स इस जगह पे आ गया, द अदर हेलिक्स इज ओवर हेयर, और ये जी की फॉर्म पे चला गया, ठीक है। और यहाँ से वायर बैंड होके फिर लेके चलेगी। कैसे एक्टिवेट होता है, इसको पकड़ के आगे की तरफ खींचते हैं। एक्टिवेशन ऑफ द स्प्रिंग्स के ऊपर मेरा एक सेपरेट लेक्चर होगा, वो बेशक मैं रिकॉर्ड करके ऑनलाइन आपको शेयर कर दूंगा। सो वी हैव द जी स्प्रिंग 0.5 की वायर से बड़ा, एंड दिस नीड अ गुड रिटेंशन, क्योंकि बिकॉज ऑन द एक्टिवेशन ऑफ द स्प्रिंग दिस इज अप्लाइंग फोर्सेज टू मूव द टूथ लेबली। सो इन ऑर्डर टू प्रोड्यूस फोर्सेज के ये पैसिव फॉर्म में इस जगह पे है, पैसिव फॉर्म इस जगह, जब आपने इसको प्लेस किया ये कंप्रेस होके इस जगह पे आ गया, ठीक है, कंप्रेस होके इस जगह पे आ गया। एंड दिस इज अप्लाइंग फोर्सेस, व्हेन द जी स्प्रिंग इज अप्लाइंग फोर्सेस ऑन अ टूथ टू गेट इट टू एग्जीक्यूट अ टूथ मूवमेंट, दिस मस्ट बी हैविंग अ गुड रिटेंशन इन द ओरल कैविटी, अदरवाइज वो डिसलॉज होके बाहर आ जाएगा। वी हैव द टी स्प्रिंग, टी स्प्रिंग डिजाइन यू कैन सी ऑन द स्क्रीन्स, टैप करें प्रेजेंटेशन पे। टी स्प्रिंग इन समहाउ लाइक दिस, इसको भी स्ट्रेच करते हैं, टी की फॉर्म में होता है और सिंगल टूथ को बकली मूव करने के लिए यूज होता है। देन कमिंग टू द बकल स्प्रिंग्स, बकल स्प्रिंग अभी हमने पढ़ा कि दो टाइप्स के हैं, कि सपोर्टेड जो कि 0.5 की वायर से बनेंगे, और सेल्फ सपोर्टेड, सेल्फ सपोर्टेड जो हैं वो होते हैं 0.7 की वायर से। डायामीटर ये बच्चों अब आपने इसमें कॉन्सेप्चुअल चीज़ तो कोई नहीं है, ये आपने याद ही करना है, जो सेल्फ सपोर्टेड है 0.7 mm की वायर से हैं, जो सेल्फ सपोर्टेड है, जिसका सिंगल जो इस टाइप के डिज़ाइन जो आपको नज़र आ रहा है, यू कैन सी ओवर हियर, ठीक है। दिस इज द सेल्फ सपोर्टेड केनाइन रिट्रैक्टर, बकल केनाइन रिट्रैक्टर्स, बकल इफ द केनाइन इज बकली पोजीशन, बकल वाई दिस कॉल्ड बकल केनाइन रिट्रैक्टर बिकॉज दिस ऑल द स्प्रिंग इज बकली पोजीशन, बकली प्लेस्ड, एंड वी हैव द सपोर्टेड 0.5 की वायर से सपोर्टेड बनेगा बिकॉज द डिस्टल पार्ट इज सपोर्टेड एंड विद इन द स्लीव which is preventing the dislodgement, okay? So, and we have the coffin spring. Coffin spring is just like a spring in between. आप अपनी स्क्रीन्स पर टैप करें, देखें, ये 1.25 mm का coffin spring है, ठीक है? What does it do? ये दो parts of the maxilla को expand करने के लिए use होगा। Now coming to the screw. Screw as the name show, कि screw क्या है कि दो parts को this is somehow like this. Removable pliers इस तरीके से incorporate होता है, mostly expansion के लिए use होता है, लेकिन इसके other indications भी है, कोई एक तो है उसको labely और distally भी move कर सकते हैं theoretical grounds में, but mostly in the removable pliers this screw is used for the slow expansion. Jack screw इसका नाम होता है। Jack screw क्या करता है कि दो components को जो है ये separate कर सकता है मैगजिला के, ठीक है। इसकी एक्टिवेशन क्या है कि जब वो पूरा एक टर्न लेता है, जैक स्क्रू अगर ये उसका होल है, जब ये पूरा का पूरा घूम के एक टर्न लेगा तो ये 1 mm की
एक्सपेंशन करेगा। अभी के लिए मैसेज आपका ये है कि स्क्रू क्या काम करता है, मैक्सिली कंस्ट्रक्टेड मैक्सिली आर्च को एक्सपैंड करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है रिमूवेबल प्लाइंज में, और जब इसको पूरा वन टर्न देते हैं स्क्रू को तो ये 1 mm का स्क्रू ओपन होता है। अगर आप इसको क्वार्टर टर्न देंगे तो ये 0.25 mm स्क्रू ओपन होगा। दैट्स द मैसेज सो फॉर। स्क्रू कैन बी यूज इन द फॉलोइंग सिचुएशन, एक्सपेंशन के लिए यूज होता है, किसी टूथ की डिस्टल मूवमेंट के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, मीजल मूवमेंट के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, लेकिन मोस्टली जो है वो उसमें होता है। बाइट प्लेन कैसे काम कर सकता है, एक्रेलिक का कंपोनेंट है, हाउ दिस दीज आर एक्टिंग। हमने क्या कहा था, एक्टिव कंपोनेंट वो होते हैं जो कि टूथ मूवमेंट प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। रिमूवेबल प्लाइंस में वो कंपोनेंट जो टूथ मूवमेंट प्रोड्यूस कर सकते हैं उसको हमने नाम दिया एक्टिव कंपोनेंट का। तो बाइट प्लेन एक्टिव कंपोनेंट कैसे हो गए, फॉर एग्जाम्पल आपने रिमूवेबल प्लाइंस दी लोअर में और उसमें इंक्लाइंट प्लेन, एंटीरियर इंक्लाइंट प्लेन इस तरीके से, और अपर इंसाइजर उसको इस तरीके से टच कर रहा है। सो ऑन टचिंग दी, ये जब हम इंटीरियर क्रॉस पाइप पढ़ाएंगे तो उसमें ये कैटलिन अप्लाइंस इन डेप्थ में डिस्कस होगा। सो फॉर द रिमूवेबल प्लाइंस द स्कोप ऑफ द लेक्चर इज दिस कि एंटीरियर इंक्लाइंट प्लेन कैन प्रोड्यूस टूथ मूवमेंट। फॉर एग्जाम्पल आपके पास, बट आई मीन टू से आपके पास इंटीरियर क्रॉस पाइट का एक केस है जिसमें अपर इंसाइजर जो है वो रिट्रोक्लाइन है, ठीक है। तो आपने रिमूवेबल प्लाइंस में एक दी लोअर आर्च में और जिसमें एक्रेलिक का बाइट प्लेन दिया इस तरीके से रख के। अब अपर इंसाइजर जो है, मेरी वीडियो पर टैप करें ताकि आप देख सकें, अब अपर इंसाइजर इस एक्रेलिक पार्ट को टच कर रहे हैं तो दिस विल ट्राई टू मूव द टूथ मोर लेबली। इन अ सिमिलर वे इफ यू गिव अ पोस्टीरियर बाइट प्लेन in between the teeth, this can produce a little bit of intrusion of the teeth theoretically, okay. So elastic intra arch elastics can be used for tooth movement. Removable lines mein inter maxillary yani ki ek arch se dusri arch tak elastics jo hai wo itne practical nahi hai kyunki usko dislodge kar sakte hain. So far we have studied bows, screws, spring ka padhe mein padha elastic aur bite planes can be the active component. Moving on to the retentive component, retentive components are basically the clasp जो के उसको hold और maintain करके रखती हैं appliance को अपने position के ऊपर। What is retentive component? Keeping the appliance in place and resist the displacement, ठीक है। और हमारे पास जो common appliances हैं उस पर आ जाते हैं कि एक जो clasp है वो क्या काम करेगी। retentive component का बेटा एक बात जो आपने याद रखनी है कि what does the retentive component do? Keep the appliance in place within the oral cavity and this is not supposed to produce tooth movement. Common sense, aapne adam clasp diya hai to hold the appliance in the place. If this adam clasp is starting moving the molars, to jis pe aapne hold karke usko hold kiya tha, wo tooth hi move karna shuru kar diya, to wo to automatically loose ho jayegi. Agar jis point par aapne as a retentive diya, wo move kar gaya tooth, या उसके साथ मूवमेंट आना शुरू हो गए, तो वो जिस तरह लेबल बो कुछ अर्से के बाद, एक महीने के बाद लूज हो जाती है क्योंकि उसने वो टूथ मूवमेंट एग्जीक्यूट कर ली होती है। सो फॉर द आइडियल प्रॉपर्टी मेक श्योर कि वो चुभे ना, एडम क्लैस्प है वो चुभ ना रहा हो, इजीली आप मूव कर सके, इतना रिजिड होना चाहिए कि आप उसे आराम से एडम क्लैस्प या रिटेंटिव कंपोनेंट को पकड़ के आप उसको उतार चढ़ा सकें। और दिस शुड नॉट प्रोड्यूस, द मोस्ट इंपॉर्टेंट, इट शुड नॉट प्रोड्यूस टूथ मूवमेंट। अगर इसने रिटेंटिव कंपोनेंट ने मूव करना शुरू कर दिया तो अप्लायंस तो फिर लूज हो जाएगी, ठीक है। तो इसको हम लॉक करके रखते हैं कि जी ये रिटेंटिव कंपोनेंट है, उसके पीछे एक्रेलिक आएगा और नाइसली उसको सिक्योर करके दें। इट शुड बी इजी टू फैब्रिकेट, ऑफर एडिक्वेट रिटेंशन ताकि वो उम्र रहे, काम करे, शुड नॉट देन सेल्फ अप्लाई एनी फोर्सेस और शुड नॉट इम्पिंच टू द सॉफ्ट टिश्यू। मतलब कि अगर आपने एडम क्लैस्प लिया है तो वो कहीं उसको सॉफ्ट टिश्यू को इंजर ना कर रहा हो। Moving on, we have the Adam clasp, very famous clasp. ये हमें आप बड़ी डिटेल में पढ़ाते हैं। इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स हैं। एक तो ये कि पहले हम कंपोनेंट्स पे आ जाते हैं। टू एरो हेड्स हैं, एक ब्रिज है और टू रिटेंटिव आर्म है। ये आप यहाँ पे देख लें पहले। दिस वन इज द ब्रिज। ब्रिज के ऊपर आप इसकी जो मॉडिफिकेशन है उसमें कोई अटैचमेंट वगैरह भी लग सकती हैं। मेनली जो है वो इसके किसी पेशेंट ने उतारनी है अप्लायंस, दोबारा लगानी है, सो वो उसको ब्रिज के ऊपर उंगली प्लेस करके उसको मूव अप एंड डाउन करेगा, ठीक है। दिस इज द ब्रिज, दीज आर द एरो हेड्स एंड नाउ दिस इज द रिटेंटिव कंपोनेंट जो पीछे से जा रहा है। अच्छा, जो एडम क्लैस्प है ये आपकी एंकरेज ले रहा होता है
इंटर प्रॉक्सिमल कॉन्टैक्ट एरिया से, ये लेबियल या बकल पार्ट से नहीं ले रहा, इंटर प्रॉक्सिमल अंडरकट, ये मैं वर्ड लिख रहा हूं, ये आप अपनी नोटबुक्स पे भी लिख लीजिए, इंटर प्रॉक्सिमल यानी के मीजियल एंड डिस्टल अंडरकट्स, इंटर प्रॉक्सिमल अंडरकट्स, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट रिगार्डिंग द एडम क्लैस्प. आपने एडम क्लैस्प फैब्रिकेट करते हुए बकल अंडरकट से नहीं लेना, क्योंकि बकल अंडरकट इतना डीप नहीं है, स्टीप नहीं है, इंटर प्रॉक्सिमल अंडरकट से आपने उसको लेना. जब भी हम अप्लायंस बनाते हैं, हमने देखा ये मोलर है और कस्प टिप्स से एक टिप से दूसरे टिप के दरमियान का जो एरिया है इतना होना चाहिए हमारा ब्रिज, ठीक है, यहां से बेंड करता हुआ उसकी वी शेप आ रहे होते हैं और वो इंटर प्रॉक्सिमली इन जगहों पे, नॉट द बकल, इंटर प्रॉक्सिमल मीजियल और डिस्टल अंडरकट्स को इंगेज और इन्वॉल्व करेगा. ये डिसीडुअस टीथ पे भी यूज हो सकता है, प्री मोलर इंसाइजर पे भी हो सकता है, फिर हम उसका डायमीटर कम कर लेते हैं. फॉर द मोलर इट हैज टू बी 0.7 और प्री मोलर वगैरह में 0.5 का हो जाता है. और टू हैरोहेड्स ब्रिज और टू रिटेंटिव्स के आर्म हैं, इसकी मॉडिफिकेशंस भी हैं. मॉडिफिकेशन ऑफ द एडम क्लैस अनदर यूक्यू एडम क्लैस विद सिंगल एरोहेड. सिंगल एरोहेड का मतलब क्या है कि आपके जो दो एरोहेड्स थे जो प्रॉक्सिमली यानी कि मेजियल और डिस्टली इंगेज करते थे, सिंगल मीन्स से क्या है कि अगर आपके पास इन्फ्लेम्ड गम है या जिंजाइवल मार्जिन या आप सेवन के ऊपर दे रहे हैं तो आपके पोस्टीरियरली गम का मार्जिन आपको अलाउ नहीं करता. जो हमने आइडियल प्रॉपर्टीज में पढ़ा कि दिस शुड नॉट बी इम्पिंजिंग द सॉफ्ट टिश्यू, तो ये इसको सिंगल जो है उसमें कर सकता है. द अदर मॉडिफिकेशंस आर द जे हुक हेलिक्स उसमें बना हो सकता है, आप देख सकते हैं हेलिक्स ब्रिज के एरिया में, और एडिशनल एरोहेड भी इसमें इंगेज हो सकता है. बकल ट्यूब्स हैं जस्ट लाइक दिस, बकल ट्यूब इसमें ऐड हो सकती है. डिस्टल एक्सटेंशन इज एन अदर मॉडिफिकेशन ऑफ द एडम क्लैस्प. नो कंसेप्चुअल थिंग, यू जस्ट हैव टू मेमोराइज दिस थिंग्स. एडवांटेज क्या है कि रिजिड है, दैट्स वाइज वेरी फेमस. डिसीडुअस परमानेंट डेंटेशन भी यूज सकता है, प्रीमोलर के ऊपर भी यूज सकता है, और कोई स्पेशल इंस्ट्रूमेंट नहीं चाहिए होता, सिंपल जो है वो एक एडम क्लैस्प के साथ बन सकता है और इसकी मॉडिफिकेशन भी अवेलेबल है. अदर रिटेंटिव कंपोनेंट, जल्दी से मैं इसको क्विकली खत्म कर लूँ. रिटेंटिव कंपोनेंट ऑफ द साउथ एंड क्लैस्प, साउथ एंड क्लैस्प इंसाइजर्स पे यूज होता है. यू कैन सी कि ये इंसाइजर्स के लेबियल अंडरकट को इंगेज करेगा. 0.7 की वायर से है. दो तीन बातें इसमें, साउथ एंड क्लैस्प का डिज़ाइन आपके सामने है, लेबियल अंडरकट्स को, व्हाट आई सेड, लेबियल अंडरकट्स को इंगेज करेगा. डिज़ाइन इसके ये कि जिंजाइवल मार्जिन्स के, जैसे कि ये इंसाइजर हैं, ये अपर इंसाइजर, ये दूसरा, तो ये इसके जिंजाइवल मार्जिन्स के साथ साथ जो है वो वायर मूव कर रही है, ठीक है. और फिर सी क्लैस्प है, प्रोस्टो में भी आपने क्लैस्प पढ़े होंगे, जो रिटेंटिव कंपोनेंट है. ये रिटेंटिव कंपोनेंट ने प्रोस्टो में ऐसे पढ़ा कि रिमूवेबल प्लायंसेस में आपने ये सब पढ़े हुए होंगे, कि ये जिस तरह रिमूवेबल प्लायंस को रिटेन करने के लिए थे, सी क्लैश था, ये अब आपके वो इसमें भी आ जाएंगे. इसी तरह बॉल एंडेड क्लैश हैं, बॉल एंडेड क्लैश हैं इंटर प्रॉक्सिमली पोजिशन होते हैं और ये इंटर प्रॉक्सिमल कॉन्टैक्ट एरिया से वो रिटेंशन ले रहे होते हैं, ओके. एंकरेज कंपोनेंट टीथ हो सकते हैं और मोस्टली बेस प्लेट के साथ हम इसमें इंगेज करते हैं. मूविंग टू द बेस प्लेट, बेस प्लेट मैंने स्टार्ट तो कहा था, मोस्टली द एक्रेलिक पार्ट ऑफ द कंपोनेंट जो सारे कंपोनेंट्स को आपस में कनेक्ट करके रख रहा है, और ये मोस्टली पैरेट्स इन कॉन्टैक्ट होने की वजह से आपको एंकरेज प्रोवाइड कर रहा होता है.